Hello and welcome to today's session. Today we have Dr. Sunil Godbole with us once again with Dr. Ashwini Godbole. So we all have been hearing both the doctors with the previous session, how to manage sensory issues in children in autism, how to deal with behavioral issues in children in autism spectrum. Anybody who have missed out these two important sessions, you are most welcome to visit I'm the Best Mom and go through these two sessions and a lot of other information which is designed for the better management with children with neuro disorders. Now, today, before we get into the topic, it's always an honor to welcome Dr. Sunil Godbole, sir, and Ashwini Godbole, ma'am. Dr. Sunil Godbole, for all of our parents over here, is the Senior Developmental Pediatrician at Chiranjeevi Child Diet and Development Center at Pune, Head of Department, Small Step Morris Autism and Child Development Center, Dinanath Mangeshkar Hospital. And Dr. Ashwini Godbole is an expert in the and as a consultant in child development, diet, nutrition since last 20 years at Chiranjeevi Diet and Development Center, Pune. If you have any question to the doctors, which you believe is very important pertaining to the topic, please post it on the Q&A section. We will be interacting it with you over the session today. Over to Dr. Sunil and Dr. Ashwini, ma'am. Sir, you are on mute. Hello. So welcome all. So again, I'm very happy that all you are gathering at this Friday evening, which everybody thinks as a weekend holiday ki shuruaat, but at that time we are here because probably the answer is when it comes to papi pet ka sawal hai, so we are always enthusiastic about, yes, that ke baare mein kuch to samajh nahi chahiye. That's what we always think. And I totally agree with your concerns. But आज हम जो सोचने शुरू करने वाले हैं, so पहले तो क्वेश्चन रहता है कि इज डाइट एंड न्यूट्रिशन रिलेटेड टू ऑटिज्म, उसका कुछ डायरेक्ट रिलेशन है क्या, ये अपने को पहले समझना है. और ये समझने के लिए हमें पहले काम करना है कि ओके व्हाट वी कैन वर्क अपॉन इन दिस पर्टिकुलर एरिया. तो यस, देर आर लॉट्स ऑफ इश्यूज विच आर रिलेटेड टू दीज एरियाज. And when Ashwin is dealing with this, she has got lot many complaints, people coming to us. I think let's know those problems which people face when it comes to diet. When parents are having a child with autism, they are already aware that there is a language social emotional delay. There are fixed interests as well as there are repetitive behaviors and sensory issues. On top of that, there are diet issues. So why there are diet issues and what are the commonest diet issues? So in that first, these children, they get inadequate diet. They don't feel the hunger because their sense of interoception is missing or it is less. So that's why they don't understand hunger and thirst. Secondly, they are not having joint attention adequately. So as a result of this, feeding skills learning, it doesn't happen, which occurs in typical kids normally. Then along with that, the children, they are unable to sit. So they are restless. So for the mothers, feeding the child becomes a really nightmare. Then they are having a lot of narrow choices. So instead of a wide variety of foods, they select only selective foods. Then they sometimes prefer the junk food. So as a result of this, the diet becomes inadequate. Along with that, there is some gut-brain connection, which sir will be talking later on. But these kids, they are having the gastrointestinal issues like diarrhea, sometimes constipation, the flatulence, that is gases and bloating, and the food allergies. As a result of this, their tummy is upset, and tummy is upset, then they can't learn, they can't be normally behaving. Similarly, they are having challenging behaviors. So we have seen and dealt with challenging behaviors, but commonest for the mother, the near and dear thing is tantrums on food. Okay. And that is one more commonest thing. Dealing with it will be differently. Oromotor difficulties in these kids are common. Their tone in the oromotor area is low. As a result of this, they are having a lot of chewing issues, sucking issues, and they are also having sensory issues. So because of sensory issues, they can't feel and perceive all the textures like typical kids. As a result of this, the acceptance of all foods doesn't happen. So texture acceptance becomes an issue. Because of oromotor, they doesn't chew all the food. So there are so many things that are happening. So with these diet issues, sir, today
I am having a lot of questions for you, and many parents want to know the science behind that. So let's go ahead with the first question. Absolutely. So aaj ka total plan rahega, we'll be discussing common questions, simple roj ke jo questions se wo discuss karna shuru karte hain, and fir dekhte hain ki har question ke kuch aur question ko related kuch question hai to please chat box mein dalte rahe. We may be trying to take it together immediately at the time of and we'll be covering everything on this thing topics. So jaise abhi kisi question answer mein dikhne mein thodi si mujhe dikkat aa rahi hai, when it comes to chat box I can see that very easily, so it is better that we put it on the chat box rather than the question answer session. Ye mere liye thoda aasan hota hai because I can see the chat box window easily, question ke window dikh nahi pati mere liye. Okay, so now let's going start. Ahead, the first question is, one of the mama said to me, my child is very selective about food and whatever he eats, he is very selective, and that's why the mother is tired of feeding him. So I think पहले मुझे this is a very common problem कि बच्चे खाने में बहुत नखरे करता है, मुझे यही चाहिए मुझे ये नहीं चाहिए, वो इट इज मेकिंग मदर के लिए रोज का प्रॉब्लम रहता है, ऑटिज्म के नॉर्मल बच्चों में भी रहता है. तो इट्स अ वेरी कॉमन चैलेंजिंग बिहेवियर एज यू अंडरस्टूड टू लेक्चर्स बिहाइंड वी डिस्कस्ड अबाउट लॉट्स ऑफ बियर. और उसके आगे जाने के पहले आई वॉन्टेड अश्विनी टू नो टू टेल मी दैट ये जो बच्चा है इसका हाइट वेट कैसा है, इज द चाइल्ड ग्रोइंग वेल? यस सर, उसका वेट एंड हाइट इट वॉज अप्रोप्रिएट लाइक विथ रिस्पेक्ट टू एज. ये मुझे इम्पोर्टेंट क्यों लग रहा है ये आपको बता देता हूँ, क्योंकि जब हमें हाइट वेट पता रहता है तब पहला अपने के लिए क्वेश्चन दिमाग में शुरू होता है, ये मेडिकल इलनेस है या बिहेवियर प्रॉब्लम है? अगर उसकी ग्रोथ अच्छी चल रही है तो इट इज नॉट अ मेडिकल इलनेस, लेट्स वर्क ऑन द बिहेवियर पार्ट ऑफ इट. सो इसको ये जो एटिपिकल सिलेक्टिव रहता है, नखरे रहते हैं, ये नॉर्मल बच्चों में भी रहता है, एंड दैट इज कॉल्ड एज क्लासिकली पिकी ईटर. नखरेल बच्चा आई कैन से व्हेन इट कम्स टू खाने के बारे में, ये पिकी ईटर्स के नखरे क्या रहते हैं, उनके फूड चॉइसेस यानी अगर 100 तरीके के खाने के व्यंजन है उसमें से सिर्फ सिलेक्टिव ही वो लेता है. ऐसे मेजर किया गया साइंस में कि इनके सिलेक्टिविटी इतनी अच्छी इतनी खराब रहती है कि सिर्फ 30 फूड तक ही वो एक्सेप्ट कर दे, तो शायद दाल चावल खाएगा लेकिन चावल का अगर आपने डोसा बना के दिया नहीं खाएगा और उल्टा हो सकता है, चपाती खाने में नखरा कर सकता है, दूध पीने में नखरा. सो देयर आर लॉट्स ऑफ इश्यूज एंड दे हैव ओनली फूड रेपर्टर, दे बोलते कि खाने की थाली सिर्फ 30 मैक्सिमम फूड आइटम्स के साथ बनती है. तो इसके लिए आप सब पेरेंट्स को मेरा होमवर्क है, ये सिलेक्ट करने के लिए पहले आप अपने बच्चे की डायरी लिखना शुरू करो कि अपने बच्चे के फूड कौन कौन से उसको अच्छे लगते हैं और कौन कौन से उसको नहीं एक्सेप्ट करता है. तो इसकी पहले राइट अ डायरी अबाउट इट. ये हाईली सिलेक्टिविटी इज अ क्लासिक पार्ट ऑफ पिकी, बट मैंने पहले जो क्वेश्चन मैडम से पूछा था वो आपको दोहराता हूँ. डेवलपमेंट अप्रोप्रिएट रहती है, डेवलपमेंट नॉर्मल रहती है, उनका वेट एंड हाइट उनके एज के हिसाब से रहता है. सो दिस इज अ पिकी ईटर. आगे जाके हम जिसको प्रॉब्लम ईटर रेजिस्टेंट ईटर बोलने वाले उससे ये रिलेटेड नहीं है. तो प्रियंका मैडम को मैं ये आंसर देने वाला कि आज हम पिकी ईटर के बारे में अभी यहाँ पे डिस्कस करते हैं. सो व्हाट इज द आंसर, मैं आपके परेशानी के बारे में ज्यादा बोलने नहीं वाला. पिकी ईटर इज अ प्रॉब्लम, बच्चे खाता नहीं, हर टाइम नखरे करता है, फंसी रहता है, एक आधा घंटे में खाना कभी होता नहीं एंड उसके पीछे लगना पड़ता है. कॉमन मदरली मिस्टेक क्या रहते हैं, खाने खा रहा है चलो मोबाइल पे वीडियो लगा देते और बच्चे को सुनाते. बट मेरे आप सबको हाथ जोड़ के विनती है एंड बाद में चिल्लाना भी है कि प्लीज प्लीज मोबाइल देके खाना खिलाना गलत है, बच्चे 5 senses से खाते हैं. तो जब मोबाइल और वीडियो आगे चलता है तो वो वहां से क्या खाता है, वहीं का वीडियो और वहीं का कार्टून खेलता है, उसका जो खाना खा रहा है उसके ऊपर का ध्यान ही नहीं रहता. अगर फीडिंग में इंडिपेंडेंट करना है सो नो स्क्रीन वाइल्ड फीडिंग, बट स्क्रीन कैन बी यूज एज अ रिवॉर्ड फॉर फीडिंग. आप आधे घंटे में खाना खा लीजिए, मैं आपको टीवी दिखाता हूँ, दैट कैन बी एक्सेप्टेड बट नॉट विद द फूड. अभी आंसर क्या है, आंसर आप सब ध्यान में रखें, वर्ड प्रेज, PRAISE. मैं स्पेलिंग पर्पजफुली बोल रहा हूं क्योंकि ये ध्यान रखने का नेमोनिक है. तो नेमोनिक का पहला पी प्रेज में से पी का मतलब क्या है, पेशेंस.
ये बच्चों का स्पेशली 2 to 6 इयर्स के एज में ये नखरे जो शुरू होते हैं वो 1.5 to 2 इयर्स में शुरू हो जाते हैं एंड वो 6 बरस तक चलते रहते हैं। कॉमनली 4 इयर्स को पीक हो जाते हैं, उसके बाद में कम होने लगते हैं। तो ये चूजी बच्चे, पिकी ईटर बच्चे, ये टिपिकल जो रहते हैं इनका ये टाइम ही 2 to 6 इयर्स रहता है। तो ये 2 to 6 इयर्स के टाइम में अगर बाकी तबीयत अच्छी है सो डू नॉट गिव अप, छोड़ो मन, पेशेंस रखो, ये अपने आप ठीक होने वाला है। दैट इज पेशेंस, प्रेज का पहला वर्ड पी। अभी सेकंड, दैट सेकंड इज अपनी रिएक्शन क्या रहती है। ऐसा देखा गया है कि पिकी ईटर का प्रॉब्लम उनका खाना नहीं रहता, मम्मी का चिल्लाना रहता है, पापा का पीछे लगना रहता है। तो वी हैव टू रिमेंबर दिस कि उनका प्रॉब्लम इज नॉट हिज, उसका पिकी ईटर का प्रॉब्लम अपनी रिएक्शन भी रहती है एंड उनको पता भी रहता है। स्पेशली अपने बच्चे स्मार्ट रहते हैं, वो नॉर्मल हो या ऑटिज्म के बच्चे हो, दे आर वेरी स्मार्ट। उनको पता चलता है कि दिस इज द टाइम आई कैन मैनेज माय पेरेंट्स, वो आपको मैनिपुलेट करना शुरू करता है। मैं नहीं खाने वाला, मुझे मोबाइल दिखाओ, ये मैनिपुलेटिव बिहेवियर है। तो पिकी ईटिंग कैन बी यूज एज अ मैनिपुलेटिव चैलेंजिंग बिहेवियर। और चैलेंज का आंसर क्या है? मैनिपुलेटिव चैलेंज को अगर आप, इफ यू रिमेंबर माय बिहेवियर लेक्चर, यू कैन गो ऑन द लेक्चर अगेन टू गो थ्रू इट अगेन। बट वहां पे मैंने बोला था एक इंटरेस्टिंग सेंटेंस है, डू नॉट इंटरेक्ट और निगोशिएट विद टेररिस्ट। मैनिपुलेटिव बच्चे टेररिस्ट है, इन टेररिस्ट के साथ निगोशिएट नहीं करने का है, काम रहने का है। और उसका चिड़चिड़ापन चल रहा है, सो ही इज थ्रोइंग अवे द फूड, डोंट रिएक्ट, बड़ा सांस ले लो, खुद को संभालो। दिस वर्क्स, उनको पता चलता है कि माय बिहेवियर इज नॉट गोइंग टू चेंज माय मदर्स अप्रोच। स्पेशली ये जो टू अवॉइड समथिंग का जो एस्केपिज्म का बिहेवियर रहता है वो काम नहीं करता। They can't escape, they have to eat through it. You can reduce the amount, but you should continue. That is, reaction kam rakho. Patience, reaction kam dena hai. Third part is a bit difficult word, autonomy. Autonomy mane, let the child play with the food, explore the food, choose the food item, test that the way it he wants, he or she wants. Yahan pe gadbad hoti hai. यहाँ पे बहुत बड़ी गड़बड़ हो जाती है। बिया गड़बड़ क्या होती है? गड़बड़ हो जाती है कि उनको हम, वो खाना वेस्ट कर रहा है, खाना खा नहीं रहा है, इसलिए मम्मी क्या करती है, हाथ में ये लेती है, कटोरा लेती है और खुद फीडिंग ठूसने की कोशिश करती है। ये जो ठूसना है, ये ठूसना गड़बड़ करता है। तो अपने को ध्यान में रखने का है, उसको उसके साथ खेलने दो। आई अंडरलाइन द वर्ड खेलने दो। ये बच्चे पहले 10 दिन महीना फूड को वेस्ट भी करेंगे, इट्स ओके, लेट देम वेस्ट द फूड, कोई प्रॉब्लम नहीं। क्योंकि उसके बाद उनका फूड के साथ लगाव, खाने के साथ लगाव शुरू हो जाएगा। दे मे वेस्ट, दे मे प्ले, दे मे थ्रो, यू टू करेक्ट देम ग्रेजुअली, बट दैट शुड नॉट बी द कॉज टू स्टॉप देम प्लेइंग विद द फूड एंड आप ठूसते रहे हो। यू आर फीडिंग द चाइल्ड इज अ रॉन्ग आइडिया। सो दैट इज गिविंग ऑटोनॉमी टू द चाइल्ड। सो पहला पी हो गया पेशेंस, रिएक्शन, नो रिएक्शन, ऑटोनॉमी। ऑटोनॉमी मीन्स लेट द चाइल्ड हैंडल द फूड, वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट। फोर्थ पार्ट इज इंटरफरेंस। इंटरफरेंस माने वो खेल रहा है, वो कोशिश कर रहा है खाना खाने की, नखरे भी कर रहा है, उसमें हम बीच में आ रहे, अरे बेटा प्लीज खा रहे, ये प्लीडिंग हो गया। ये करने से बच्चा और शैतानी करेगा, ही विल कंटिन्यू टू स्टार्ट शोइंग हिज टैंट्रम्स। दूसरा हम बोलते हैं ऐसा नहीं करते बेटा, तो आप स्ट्रांग होने वाले हो, आपको सुपरमैन बनना है, आपको खाना खाना है, ऐसा करना है, वैसा करना है। वो बोलता है क्या बकबक चल रही है, मुझे नहीं खाना है। सो प्रीचिंग भी अच्छी बात नहीं। सो नो प्लीडिंग, नो प्रीचिंग। और टिपिकल मदरली क्या रहता है, ये खाना खत्म ही करना है, पुशिंग। सो द आंसर इज डोंट पुश, डोंट प्रीच एंड डोंट प्लीड, दैट इज डू नॉट इंटरफियर। सो आई रिपीट द 4 वर्ड्स, पेशेंस, रिएक्शन, ऑटोनॉमी, खुद करने देने का, एंड नो इंटरफेरेंस। अभी 5वां पार्ट जो ऑटिज्म के बच्चों में ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बाकी बच्चों के लिए भी उतना ही ट्रू है, पापा के लिए भी उतना ही ट्रू है, दैट इज स्ट्रक्चर। स्ट्रक्चर माने देर हैज टू बी अ फिक्स टाइम, हो सके तो फिक्स प्लेस,
पर्सन भी सेम रहे, पैटर्न ऑफ फीडिंग भी रहने वाला है, और ये करके मैं जो बार बार बोल रहा हूं, नो टेलीविजन। तो ये सब चीजें एक साथ ध्यान में रखना बहुत जरूरी है। सो स्ट्रक्चर में बांट रहता है टाइम प्लेस पर्सन पैटर्न नो स्क्रीन, ये रहना ही है। ये आज नखरे करेगा, परसों नखरे करेगा, 10 दिन के बाद करेगा, 11वें दिन 12वें दिन धीरे धीरे ये एक्सेप्ट होता जाएगा। लेट द चाइल्ड हिज लर्न टू लर्न इज वे ऑफ ईटिंग, लर्न टू लर्न, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड टू रिमेम्बर है, लर्न टू लर्न, उसको सीखना है कैसे खाना है। नॉर्मल जो टिपिकल बच्चे रहते हैं जो न्यूरो डिसऑर्डर नहीं रहते, ये बच्चे जल्दी सीख लेते, चिल्ड्रन इज नॉट, उनका ध्यान ही नहीं रहता, इसलिए दे लैंड अप इन सच टाइप ऑफ प्रॉब्लम। सो पेशेंस, रिएक्शन नहीं देनी है, ऑटोनॉमी, नो इंटरफेरेंस, स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट है, और लास्ट पार्ट इज अपनी एक्सपेक्टेशन। 3 साल के बच्चे का मैंने देखा है, मम्मी को लगता है कि उसने 2-2 चपाती खानी चाहिए, उसके ऊपर इतना सारा चावल खाना ही चाहिए, उसके ऊपर कुछ स्वीट खाना चाहिए। अरे बहुत होता है, उसके एपिटाइट कम रहती है, उसको भूख नहीं है, तो उसको जाने दो, हंगर को इंपॉर्टेंस दे दो। एंड आप फिर मम्मी लोग मुझे पूछते हैं, नहीं डॉक्टर वो अगर नहीं खाएगा तो वो खाएगा नहीं, पूरा दिन हंगरी रहेगा, ये टिपिकल मदर का हार्ट बोल रहा है। दुनिया में सिर्फ ह्यूमन बींग्स ऐसे है जहां पे मम्मी अपने बच्चे को खिलाती है, मैंने कभी गाय ने अपने बछड़े को खिलाते हुए देखा नहीं है, भैंस ने उसको कैसा, कुत्ते ने ऐसे करते देखा नहीं है, टाइगर ने करते हुए देखा नहीं है। हम ही लोग अपने बच्चों के पीछे लगते हैं। आई गारंटी यू, ऑफर देना आपका काम है। अभी नहीं खाया, 1 घंटे के बाद वापस थोड़ा सा दे दो। रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन, क्वांटिटी शुड बी कितनी होनी चाहिए, सिंपल आपको टेक्निक बताता हूं, उनकी मैक्सिमम, उनकी 2 मुट्ठी जैसा उतना खाना काफी है। अंडरलाइन, 2 मुट्ठी बहुत हो गए, 1 मुट्ठी खाना पास हो गए, वापिस दूसरी मुट्ठी ऐसे खिलाओ। हंगरी रहेगा रहने दो, 2 बरस के बाद 2 दिन हंगरी रहेगा कुछ नहीं होगा, 3 बरस के बाद 3 दिन हंगरी रहेगा कुछ नहीं होगा। सो लेट द चाइल्ड गो ऑन अ फूड स्ट्राइक, एंड जब बच्चे स्ट्राइक करते हैं तो स्ट्राइक का आंसर, स्ट्राइक को सलाम करना नहीं है, गलत चीजों के लिए एक्सेप्ट करना नहीं है। सो उसने हंगरी रहा, फूड रिफ्यूज किया, कुछ नहीं होगा, आई एश्योर यू। 100 ग्राम वजन कम भी हो गया, अच्छी चीज सीखेगा। सो आई टेल यू दिस इज अ वेरी क्लियर अंडरस्टैंडिंग। तो इसके लिए मोबाइल देने से, मोबाइल देके वो बहुत अच्छी तरह से खाता है, और आप सिर्फ फूस रहे हो। खाना खाने का स्टेप है फूड, फूड के बाद आता है बैलेंस डाइट, डाइट के बाद आता है फीडिंग मेथड। तो अच्छी तरह से समझ के खाने वाला और बैलेंस डाइट खाने वाला, तब न्यूट्रिशन रहता है। सो फूड एंड न्यूट्रिशन में ये अंतर में 2 पार्ट्स आते हैं, बैलेंस रहना और मेथड ऑफ ईटिंग। तो ये मेथड ऑफ ईटिंग अभी सिखाने का है, बाद में कब सिखाओगे? सो माय डियर रिक्वेस्ट टू ऑल द मदर्स ओवर हियर, कि जो इसलिए वो हंगर स्ट्राइक कर रहा है, वो पता है उसको कि मेरी मम्मी सॉफ्ट है, मैं खाना नहीं खाऊंगा तो मुझे टीवी मोबाइल दिखाने वाली है, एंड फिर आप 2-3 गलत चीजें कर रहे हो, खाने के बारे में गड़बड़ हो रही है, वो डाइजेशन नहीं कर पाएगा। सेकंड पार्ट, यू आर शोइंग हिम द वीडियोस विच आर हाइपर एक्टिव, बच्चा और रेस्टलेस हो जाएगा। और तीसरी चीज, बोल नहीं रहा है बच्चा, सिर्फ टीवी देख रहा है, और अपने लिए ऑटिज्म के लिए सबसे बड़ी चीज क्या है? बोलना। और कम्युनिकेशन का बेस्ट टाइम खाना, खाते वक्त बच्चा बोलने वाला है, आप मम्मी से कह जिद करने वाला है, वो भी कम्युनिकेशन है। सो पिकी इटर के 6 आंसर्स, पहला पेशेंस, दूसरा रिएक्शन, तीसरा ऑटोनॉमी, चौथा इंटरफेरेंस, पांचवा स्ट्रक्चर, और लास्ट एक्सपेक्टेशन रियलिस्टिक हो। आई थिंक मैं बीच बीच में आपके क्वेश्चंस के आंसर्स भी दे रहा हूँ, सो यू शुड अंडरस्टैंड दोस थिंग्स कि ये कैसे होने वाला है। सर, हियर आई विल ऐड वन मोर पॉइंट। वन ऑफ द मदर वाज सेइंग कि बच्चा मोबाइल दिया तो सुनता नहीं, आपने बहुत सारे आंसर दिए हैं, बट द मदर इज फॉरगेटिंग दैट व्हेन वी ईट द फूड विद सेंसेस, सो वी सी द फूड, देन मम्मा सेज ओह इट्स अ वंडरफुल फूड, डैडी सेज यस इट इज नाइस, देन द स्मेल and then the test along with the touch. If the child sees mobile and if you are, jaise sir ne bola, wo ab thos rahe hai, then he is not using his senses. And all the 5 senses are biggest thing for having good diet for kids.
Okay, so let's go ahead with the next question. Yeah. And आप बोल रहे थे structure के बारे में. So here is a question about the structure. One of the parent was saying that child is too specific about time, about place of meals. Even he wants the food to be served in the specific plate, and he refuses to eat at others' home because the place will be different, the plate will be different, and the time will be different. How to tackle such a things? A big challenge. Why? Because autism ke diagnosis mein do part hai. Social communication problem and repetitive, restrictive, fixed interests. तो उसके autism के diagnosis का एक बहुत बड़ा part है. इसके लिए ये स्ट्रक्चर उनको अच्छा लगता है और स्ट्रक्चर अच्छा लगता है. आई अंडरलाइन इन टू वर्ड्स, दे रियली लाइक रूटीन्स एंड स्ट्रक्चर बिकॉज दैट इज द वे दे कैन मैनेज देयर सेंसेस. जो सेंसरी इंटीग्रेशन के बारे में बोला था कि अपने खुद को अगर स्टेबिलाइज रखना है तो दे शुड बी मैनेजिंग देयर सेंसेस. और सेंसरी मैनेजमेंट के लिए इफ देयर इज अ फिक्स स्ट्रक्चर दे एंजॉय इट. मैं कुछ अलग बोलता हूँ. रूटीन्स आर गुड. क्या बदलने हैं? हमें रूटीन की चिंता नहीं करनी कि फूड के क्वालिटी और वैरायटी पे काम करना है. सो रूटीन सेम रखो, स्टार्ट ऑन वर्किंग ऑन द वैरायटी ऑफ फूड, क्वांटिटी ऑफ फूड एंड क्वालिटी ऑफ फूड. तो ये तीनों पे काम करो कि ठीक है अपने बच्चों पे एक जगह पे बैठ के खाने की आदत है, नो प्रॉब्लम. द ओनली थिंग व्हाट यू हैव टू डू इज वो क्या खा रहा है और कैसे खा रहा है. मैं बार बार बोल रहा हूँ कि कैसे खा रहा है. आज के दिन का घर ले आने का लेसन ही आपके लिए है कि आई वांट टू मेक इट अ पॉइंट दैट इट इज नॉट व्हाट ही ईट्स, इट इज हाउ ही ईट्स. एंड दैट हाउ में ही शुड ईट विद हिज ओन हैंड और स्पून और विद हिज ओन वे. सो दैट इज व्हाई वी नीड टू वर्क अपॉन दैट. एंड देन वी इफ वी चेंज ऑन द वर्क ऑन द क्रिएटिविटी ऑफ द मदर की खाना खिलाते वक्त, तो रूटीन वही रहेगा. लेकिन आज जैसे यहाँ पे बोला जाए कि ओके रोटी के शेप में चेंज करो, फूड के कलर में चेंज करो, फूड के स्टाइल में चेंज करो. ऑल दिस वैरायटी इन द फूड इज इम्पोर्टेंट. फिर भी आप लगेगा कि नहीं डॉक्टर, लेकिन किसी के पास मायके तो जाना है, आई नीड टू गो टू माई मदर्स प्लेस, वहां पे नहीं खाएगा तो कैसे चलेगा, भेजेगा नहीं उसका मेरा हस्बैंड मुझे मायके. आई कैन अंडरस्टैंड द सीरियसनेस ऑफ इट. इसके लिए द आंसर इज प्राइमिंग. प्राइमिंग इज अ टेक्निक. प्राइमिंग का मतलब क्या है? पहले से बता दो. क्यों? क्या आप अभी आपके मम्मी के घर पे गई है, किसी दूसरे के पास गई है, तो पहले दिमाग में रखे डू नॉट पुश प्लेट प्रिच. वहां पे एक दिन कम खाया कुछ नहीं होगा, दूसरे दिन आपने भूख लगी खा लेगा. लेकिन उस वक्त अगर उसका जो टिपिकल टैंट्रम रहेगा, क्योंकि नई जगह है, ही इज नॉट एडजस्टिंग, ये टैंट्रम भी नहीं रहेगा, ये सेंसरी इशू रहेगा, ही विल थ्रो सेंसरी मेल्टडाउन. तो उस वक्त थोड़ा टाइम दो, जाने दो, उस वक्त नहीं खा रहा है छोड़ दो. तो प्राइमिंग किसको करने का? उसको पहले बोलने का है, बेटा आज हम नानी के घर आए, आपको टाइम लग, खाना खाना यहीं पे खाना, आज घर नहीं जाने वाले, थोड़ा सा खा लो. इतना वहां पे फूड कम रखो, फूड उसको जो अच्छा पसंद है स्पेशली वही ट्राई करो, नई चीजें ट्राई मत करो. एंड ये करते वक्त जितना कम लोग रहेंगे, इनको एक ध्यान में जाएगी अवॉइड द ऑडियंस. ज्यादा लोग रहेंगे तो उसका सेंसरी मेल्टडाउन और बढ़ेगा. तो उसको खाना खिलाने का टेक्निक क्या, किसी दूसरे के जगह पे सबके साथ नहीं खिलाओ ऐसे वक्त में, शुरू में दो. एक बार वो ट्रेन हो गया तो अलग बात है, उसको अलग से खिलाओ, थोड़ा सा कम कम खिलाओ, पीछे मत लगो, धीरे धीरे ज्यादा बार थोड़ा थोड़ा खिलाने की कोशिश करो और थोड़ा सा प्रेफर्ड फूड दे दो. और प्राइमिंग क्या, पहले उसको फोटो दिखा के बोलने का है, नानी के घर है, हम अपने घर पे नहीं है, दूसरे के घर में खा रहे हैं. तो ये उसका. और प्राइमिंग सिर्फ बच्चे का नहीं, जिनके घर जा रहे उनको बोलो कि ये आप, हमारा बच्चा घर पे अच्छा खाना खाता है, दूसरों की जगह पे पसंद नहीं करता, एक्सेप्टिंग, जाने तो उसको छोड़ो अपने हाल में. क्योंकि उस वक्त क्या होता है, नानी पीछे लगती है, दादाजी पीछे लगते, सब लोग उसको और परेशान करते एंड उसका मेल्टडाउन और बड़ा हो जाता है. इट लाइक बिकम्स एक वोल्केनो. छोड़ो, बिकॉज रूटीन्स आर द वे चिल्ड्रन विद ऑटिज्म लिव. Underline sentence. Routines are the way children with autism live. तो उनको routines अच्छे हैं, change करने को कोशिश मत करो. Change in food item, variety, quality, quantity. इसके ऊपर काम करो. So that is the second part. Sir, and while changing this, they have to go gradual. Yeah. So for this second question, it was the variety, quality, and quantity. Correct. Going gradually, and when taking to others' home,
they have to prime. Absolutely right. Yeah. So now we'll come to the third question. One of the mama is saying that the child doesn't want to try any new food. He becomes wild if a new food is introduced. He's also not growing well, sir, this time. He's small and thin. How to manage this problem? I imagine this small and thin is really taken care with your pediatrician or the developmental pediatrician. नहीं तो हर मम्मी को अपना बच्चा वो मोटा हो तो भी छोटा ही लगता है. तो the weight and height should be confirmed with the pediatrician, and then you should say that the child is really not growing well. Okay, so that is one thing I would like to say. अभी ये जो नया चीज अच्छा नहीं लग रहा है is very important, and it is called as a neophobia, nahi cheezon ka dar. Are neophobia is a part of not picky eating, it is a part of problem eating. To humne pehle kya cheez dekhi, picky eater. Now the second part or problem we are discussing is a problem eater. Abhi problem eater aur picky eater mein farak kya hai? Problem eater are really problematic. They just refuse food. So complete food refusal. उसको नहीं चाहिए तो वो just उस दिन जो दंगा करेगा, मुझे ये नई चीज कितनी भी अच्छी हो, उसने आइसक्रीम खिलाया तो भी वो नहीं खाने वाला, क्योंकि नई चीज है. And for that, there उनका देखा जाता है this problem eaters का. हमने picky eater का देखा, उनका range 30 food item तक रहता है, इनका range 20 तक ही रहता है. So उनके food का selection बहुत narrow रहता है. And that is a issue with these kids. So we have to remember that. And इनके और क्या रहता है, अगर कुछ ठूसा भी उनके मुंह में, दिल करेगा, ग्याक करेंगे, चुक करेंगे, वॉमिट भी करेंगे. सो दिस इज टिपिकल. ये पिकेटर नहीं करते, पिकेटर मुंह में रखेंगे, टिक करेंगे, नखरे करेंगे, कुरकुर चिड़चिड़ करेंगे, लेकिन ये गैगिंग चोकिंग नहीं करेंगे. सो गैगिंग चोकिंग इज अ प्रॉब्लम इटर. सो वी हैव टू बी रियली केयरफुल. इसको चैलेंज अलग है. एंड अनफॉर्चुनेटली खाने से उनका खाना कम हो जाता है, एंड खाना कम होने के कारण उनका वेट हाइट में गड़बड़ होते हैं. सो दिस नीड्स अ ट्रीटमेंट. तो मैंने आपको पिकी ईटर को क्या बोला था, पिकी ईटर को प्रेस करना है 6 पार्ट्स. अभी आप प्रॉब्लम ईटर के लिए यू हैव टू बी फास्ट. तो फास्ट इज अ नेमोनिक टू रिमेंबर. सो व्हाट इज फास्ट? पहला पार्ट एफ स्टैंड्स फॉर फ्लेक्सिबिलिटी. इन बच्चों को बहुत थोड़ा पार्ट में देना है, और उसके लिए द एबीए कंसेप्ट दैट इज कॉल्ड एज अ फर्स्ट देम. तो फॉर एग्जाम्पल ये बच्चे को फॉर एग्जाम्पल दाल चावल खाना अच्छा लगता है, लेकिन आज उसको मुझे कुछ नया चीज से उसको ढोकला ट्राई करना है, और ढोकला खाने का इतना अच्छा फिर भी उसको अच्छा नहीं लग रहा है. तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट ढोकले का इतना सा पीनट जितना पीनट, आई रिमेंबर वर्ड यूज द वर्ड पीनट, छोटे सा टुकड़ा उसको खिलाएंगे और फिर बोलेंगे ये खा लो, दाल चावल मिलेगा. जो कुछ उसको अच्छा लगता है वो उसके बाद मिलेगा. फर्स्ट न्यू आइटम इन अ पीनट साइज स्मॉल अमाउंट, एंड देन ट्राई द न्यू वन. और ये करने के पहले वापस प्राइमिंग, बेटा इससे कुछ नहीं होगा, खुद बड़ा खा के दिखाओ, अपने चेहरे पे स्माइल ले लो, लिखो आई एम ईटिंग. बट अगेन डिस्कशन नहीं, प्लीडिंग नहीं, प्रीचिंग नहीं, सब लाइन में रखो, बट खा के दिखाओ. उसको बोलो टेस्ट तो करो, कुछ नहीं होगा, इसका कोई तकलीफ नहीं होगी, आपको अच्छा लगेगा. फर्स्ट स्मॉल अमाउंट एंड देन द थिंग विच ही लाइक्स, प्रीफर्ड फूड, यानी दैट इज अ प्रीफर्ड फूड. तब किसी बच्चे का प्रीफर्ड फूड केला रहेगा, किसी बच्चे का शीरा रहेगा, कुछ और हो सकता है, नो प्रॉब्लम. लेकिन प्रीफर्ड, कभी कभी तो मैं बोलता हूँ कि यू शुड नॉट बी गिविंग चिप्स एंड चिटोस टू द चाइल्ड. बट अगर नया फूड इंट्रोड्यूस करने के लिए दैट बिकम दैट देन एज अ रिवॉर्ड, एक छोटा सा टुकड़ा वो भी चलेगा. सो फर्स्ट न्यू फूड इन पीनट साइज एंड देन इंट्रोड्यूस द प्रीफर्ड फूड, दैट इज फ्लेक्सिबिलिटी. यू नीड टू बी फ्लेक्सिबल अबाउट इट. और अगर सुबह नहीं खा रहा है, टाइम बदल के देखो, दोपहर खा रहा है के देखो, किसी और कॉम्बिनेशन में खाता है के देखो. मैडम इज गोइंग टू डिस्कस दैट इन डिटेल आफ्टर सम टाइम. नाउ दैट इज एफ स्टैंडिंग फॉर फ्लेक्सिबिलिटी. नेक्स्ट पार्ट दैट कम्स इज एंग्जाइटी. एंग्जाइटी ये उनको सबसे बड़ी चीज रहती है कि मुझे टेंशन आता है नई चीज का. तो इसके लिए बेस्ट मेथड है, आज नहीं खा रहा छोड़ो, उसके सामने एंजॉय करके वो खा लो, उसको पुश भी मत करो, लेट. और ये कर दो एक ट्रिक करने का, उसके प्लेट में बाजू में पड़ा रहने देने का वो फूड आइटम, लेट हिम सी इट, लेट हिम इवन थ्रो इट, लेट हिम प्ले विद द थिंग, बट लेट हिम नॉट पुट इन द माउथ, कोई प्रॉब्लम नहीं. ऐसा करके शायद आज से 9 दिन के बाद, 9 ट्रायल के बाद खा लेगा.
and we allow 30 trials. The number is 30 trials. Yahan tak hum new food ke introduction ke liye wait kar sakte. You need to be really patient about it. And when new food kar rahe hai, shayad usko chipchipana achha nahi lag raha hai, sensory issue. Shayad uska color achha nahi bhaa raha hai, uska touch achha nahi lag raha hai. Then all senses. So the S stands for sensory issues. Flexibility, F. A stands for anxiety. S stands for sensory issues. And fourth part is टेस्ट एंड दैट टेस्ट मीन्स उसकी टेस्ट उसको जो दिमाग में है उससे कुछ अलग है तो ये अलग टेस्ट के लिए हमें कुछ अलग टेक्निक इस्तेमाल करना है दिस टेक्निक इज कॉल्ड एज फूड चेनिंग आई एम गोइंग टू डिस्कस मैडम इज गोइंग टू डिस्कस इन डिटेल अबाउट फूड चेनिंग मैं before going ahead, I want to tell there are lots of questions coming in front of me. We are giving a very good respect for this thing. Don't worry, I'm going to cover all of the constipation, sweets, ye sab ke baare mein detail mein bolne wale. Go on writing them, but don't get upset that main jaldi mein answer nahi de raha hoon. Because today we are going to work on each topic in detail. Agar aisa hua ki aaj ka time khatam hua, we may continue the same डाइट का सेशन इन द सेकंड हाफ बिकॉज डाइट इज सच अ बिग थिंग तो जस्ट गिव टाइम वी आर टेकिंग कंसिडरेशन ऑफ ऑल आर योर क्वेश्चन मैं लिख भी रखने वाला हूं सो दैट आई वोंट मिस देम इफ आज नहीं कवर तो कल करेंगे ओके सो विद दैट आंसर हमने क्या देखा फास्ट फ्लेक्सिबिलिटी एंग्जाइटी सेंसरी इश्यूज एंड चौथा टेस्ट एंड यू हैव टू ग्रो ऑन ग्रेजुअली चेंजिंग द टेस्ट कॉल्ड एज फूड चेनिंग तो आप फूड चेनिंग के बारे में डिस्कस करते हैं सो अभी वी आर डीलिंग विद द प्रॉब्लम चाइल्ड जो न्यू फूड एक्सेप्ट नहीं कर रहा है बट यू आर नोइंग दैट ही एक्सेप्ट सर्टन फूड्स लाइक चिप्स ओके सो एज सर वाज सेइंग दिस इज द प्रेफर्ड फूड तो फूड चेनिंग कैसे किया जाए एंड यू आर अवेयर दैट यूर चाइल्ड डजंट एक्सेप्ट फ्रूट्स लाइक बनाना तो हमें ये सिखाना है उसे बनाना खाना पेशेंस तो लॉट्स ऑफ होना चाहिए बट फर्स्ट स्टार्ट विद द चिप्स दैट इज द वन पीस ऑफ चिप दैट ही इज एक्सेप्टिंग ग्रेजुअली शिफ्ट हिम फ्रॉम पोटैटो चिप टू द बनाना चिप तो फूड चेन का पहला लिंक क्या हो गया पोटैटो चिप से शुरू किया जो उसका प्रेफर्ड है I added, I converted into a banana chip. So, chaining शुरू हो गया, तो banana chip. So ये chain जो दो chains यहाँ पे add हुए हैं, इसमें और एक part add करने वाले हैं. Banana chips जैसे accept करेगा, वैसे gradually introduce कीजिए frozen banana slices. Because these children are having a lot of sensory issues. So they frequently accept these frozen slices. Please take care of throat because the child should not land up in cough and cold. But the thing is that with the first link of the chip, we have added the second link that is from potato to banana chip. Now from the banana chip, frozen banana slices. And then gradually shift from frozen banana slices to actually banana slices. Do try this out. These frozen that are very different. वो जो typical वो जो crunchiness चाहिए उसके नजदीक हो जाता है. So chips का ही advantage मिलता है. लेकिन we have removed that oil and frying part. And you can do it at home. So it is possible. So have patience. Do gradual. So even if 8 days are required for shifting to banana. Chips, that is okay. Even next 8-15 days for a frozen banana slices, that is okay. And after that, shifting to banana. So here you are gradually introducing him the non-accepted food. Similar, another example I will give you for food chaining. If a child is not taking apple, okay, we are trying to change the format. The child might be accepting the pureed apple, as it is called applesauce. But the child is not taking bites of apple. So what we will do? First chain link is applesauce. We will add to it grated apple. So gradually the child will learn to eat the grated apple. If you want to add little bit chaat masala or little bit tasty, you can make it by adding lemon juice, which will be fresh. So with such a things, you will be shifting the child from non-preferred food to preferred food. One more example I will give. Certain children don't like even to have potato sabji. Okay. So here what can be done? First the mashed potato, then the roasted potato, and then potato sabji.
It should not be routine. These are the generalized examples. I'm not saying that include this food daily. These are the examples for the food chaining. So you will have to make a diary of your child's diet. So the foods that your child likes, that is preferred food, the food that your child doesn't like, that is non-preferred food. And then gradually link one food with the another food and develop the food chain. One more example. मैं थोड़ा सा ब्रेक करूंगा. ये जो फूड चेन है, चेन का मतलब दिमाग में रखो. सडन चेंज इज नॉट अलाउड. छोटे छोटे चेंज करते जाओ, वो धीरे धीरे करो. इतना ही नहीं, कभी कभी यू कैन मिक्स द टू थिंग्स विच ही लाइक्स. फॉर एग्जाम्पल, जैसे हम बोल रहे थे पहले कि अगर उसको पोटैटो चिप्स से हमें बनाना तक शिफ्ट करना है, तो शायद चिप्स और बनाना एक साथ प्रेजेंट किए, वो भी स्मॉल अमाउंट में, स्मॉल अमाउंट. तो धीरे धीरे उसको एक साथ प्रेजेंट करने के साथ प्रीफर्ड फूड और नया फूड एक साथ आ जाता है, चेनिंग हो जाता है, एंड ग्रेजुअली वी कैन विन. ग्रेजुअल इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. एंड यहाँ पे सब पेरेंट्स का एक ही प्रॉब्लम रहता है, पेशेंस. तो फूड चेन के लिए मेरी आपको सबको बेनती क्या है, प्लान करते वक्त कम से कम चार कड़ियां है, सब एक दिमाग में रखो. उसमें चार चेन के पार्ट्स रहने वाले और हर पार्ट को एक हफ्ता, सो वन वीक फॉर ईच पार्ट. तो शायद हम चार हफ्तों के बाद वो फूड जो हमें एक्चुअली देना है वो देना दे सकेंगे, एंड विल अचीव आवर सक्सेस. और यहाँ कहीं पे अगर बच्चे ने कुछ टेंट्रम थ्रो किया, मेल्टडाउन किया, सो यू मे आइदर गो बैक, वेट, यू मे चेंज, एंड यू मे जस्ट स्किप. तो ये सब हो सकता है. बट Why chaining? Chaining से meltdowns कम हो जाते हैं एंड बच्चा धीरे धीरे सकता है. एंड खाना तो पूरे लाइफ खाना है, तो जल्दबाजी क्यों करते हैं? Go slow. That is very important in that part. उसके लिए एक और एक टेक्निक है, तो उसको हम फूड डिक्शनरी बोलते हैं. I want this food dictionary or food analysis. I want Ashwini to give you an example. So here once again I am clubbing two things, that is senses and the food and the words related to food. So here I am taking example of carrots. So if you want to introduce your child with the carrot, then you have to first let him see the carrot, the color, you have to describe it. Then after some days, let him smell it, because many kids who are having autism, they like to test as well as smell. First is look, second is smell. Third thing is let him feel it. So let him do peeling. If he's a little bit big, then let him have the slices of the carrot so that he enjoys and participates in food making. And also some salad decoration also you can ask your child, but be ready to help. And it might be something messy thing, but accept it. Okay. And then the next thing you will introduce is test. How it tests. Some carrots are sweet, some are little bit different as, but you will start introducing by this way different words, and also you will add carrots are salads, so they are vegetables. So gradually you are adding the dictionary of your child by this way. So you started with the five senses, the eyes, you made him see the carrot, then you let him smell it, then along with that you let him feel it by texture, and then test as well as let him listen that carrots are vegetables. So you can try it for different foods, but don't bombard your child. And we have to keep one more thing. If you introduce one, have it at least for 3-4 days, then change it. Then introduce another one, another vegetable or cereal or something like that. After 8 days, you can just find out whether the child has learned something and you can go ahead. So this food dictionary is a 5 senses. Uske saath sensory ka understanding. Then you have to think about explaining the child in which category it is fitting. But category mein rehna zaruri hai kya? We need to be creative again with the food. Usko kuch alag tarike se present karna. Aur uske karte aur ek dhyan mein rakha. फूड, एवरी फूड कम्स विथ एन इमोशन. अपने हिंदी पिक्चर में हीरो को गाजर का हलवा पसंद आता है, तो ये गाजर का हलवा उन्होंने उसको इमोशनल ब्रांडिंग किया है, ऐसे मैं बोलता हूँ. वैसा ही बच्चों का ब्रांडिंग रहता है कि मुझे वेजिटेबल अच्छे नहीं लगते, बट यही गाजर, यही कैरेट उसने कुछ अलग तरह से खिलाया, तो
शायद वो उसके पेट में जाए. फॉर एग्जाम्पल इफ यू पुट इट इन टू अ पराठा, वो पेट में चला जाएगा. तो फॉर एग्जाम्पल अभी के पेशेंट ने किसी पूछा है कि उसको कैरेट अच्छा नहीं लगता, बनाना अच्छा नहीं लगता, ऐसे वक्त पे क्या करेंगे, वो ब्रांड से निकालो भाई, तो उसको फ्रूट मुझे ये नहीं, बनाना अच्छा नहीं, ठीक है ना. प्रेजेंट इट इन अ क्रिएटिव वे, इन अ डिफरेंट वे, एंड द चाइल्ड इज गोइंग टू ईट इट. और कभी पे और एक ध्यान में रखो, कहीं पे कुछ बच्चों को सच्ची में उस चीज की नफरत रहती है, डोंट पुश इट. आफ्टर फ्यू मंथ्स यू ट्राई इट अगेन, छोड़ो. दुनिया में बहुत सारे खाने की चीजें पड़ी हुई है, डोंट स्टिक टू वन पार्ट. ये करते वक्त ये ध्यान में रखो कि वी नीड टू लेट अ चाइल्ड नो द पर्टिकुलर फूड आइटम इन डिफरेंट सेंसरी वेज, एंड फिर उसका बाद में ध्यान रखने का है ये सेंसरी अवॉइडर है, सेंसरी सीकर है. विल कम बैक इन अ फ्यू मिनट्स ओवर दैट. सम क्विक क्वेश्चंस का अभी यहाँ पे एक एक्सप्लेनेशन देता हूँ. कुकिंग मेथड, तो कुकिंग मेथड का बहुत सिंपल है, अगर हो सके तो जितना नेचुरल उतना अच्छा. सो जिसमें कम से कम प्रोसेसिंग हो इज द बेस्ट फूड इन लाइफ, बट उसका मतलब वो सेफ भी होना है. फॉर एग्जाम्पल जो चीज बॉइल करने के बाद ही उसमें से जंतु क्लियर होने वाले, बॉइलिंग करना ही पड़ेगा. बट जो नेचुरल है और जो सेफ है, सेफ एंड नेचुरल कम्स द फर्स्ट. एग्जाम्पल बताता हूँ, ऑरेंजेस. ऑरेंजेस अगर जूस करके पी ली, ट्रॉपिकल अगर जूस करके, मैं नाम लेके बोलता हूँ, किसी प्रिजर्वेटिव वाला किसी और हमने जूस पिलाया, उसका लेवल नीचे गया. बट वही ऑरेंज उसके पील्स के साथ खाया, कॉन्स्टिपेशन भी नहीं होगा. सो जितना नेचुरल उतना अच्छा. दिमाग में आ नहीं रहा तो और एक एग्जांपल देता हूँ. ग्रेप्स डायरेक्ट खाए अच्छी बात है, रेजिन करके खाए और अच्छी, कोई प्रॉब्लम नहीं. लेकिन दारू करके पी खा लिए, पीना शुरू किया, गड़बड़ हो गई. फिर उसको वाइन बोलो या दारू बोलो, कुछ फर्क नहीं पड़ता. ग्रेप नेचुरल इज बेस्ट. सो फर्स्ट सेफ्टी के लिए बॉइलिंग एंड जिसको हम भूनना बोलते हैं, फ्राइंग नहीं, रोस्टिंग. बॉइल एंड रोस्ट, दे डोंट लीव द थिंग्स वेरी ज्यादा उसमें से होता नहीं. व्हेन इट कम्स टू बी कॉम्प्लेक्स ग्रुप, ऑल द मल्टीविटामिन, उनको ये हीट प्रोसेसिंग से गड़बड़ होनी है. बट वहां पे वी नीड, दैट्स व्हाई आई ऑलवेज लाइक यू टू ईट द फ्रूट्स एंड रूट्स नेचुरल. फ्रूट्स एंड रूट्स आर वेरी गुड सोर्स ऑफ मल्टीविटामिन एंड मल्टी मिनरल्स. तो इसके लिए उनको नेचुरल फॉर्म में खाओ. बट बॉइलिंग एंड रोस्टिंग, अगर प्रोटीन्स एंड कार्बोहाइड्रेट्स का इश्यू है तो बॉइलिंग एंड रोस्टिंग को कोई प्रॉब्लम नहीं. बट व्हेन इट गोज टू फ्राइंग, गड़बड़ हो गई. तो फ्राई करना, ऑयल में उसको प्रोसेस करना अच्छी बात नहीं है. फर्मेंटेशन इन सम पार्ट इज गुड, इट इज बिटवीन रोस्टिंग एंड फ्राइंग. कभी कभी फर्मेंटेशन अच्छा भी रहता है, हमें प्रोबायोटिक्स मिलते हैं. बट प्यूट्रिफिकेशन लाइक चीज, ये दूसरी साइड पे हो गया. तो कम से कम प्रोसेसिंग, दैट इज द बेस्ट वे टू ईट. अभी कुछ और क्वेश्चन के आप एक कोई बच्चे अभी एक क्वेश्चन में एग्जाम दे गए, लाइक चपाती मील ब्रेड चिक्की खजूर लड्डू, वाओ अरे बहुत अच्छा है. आप लोगों को मत बोलो, लोग आपके बारे में बहुत जेलसी करेंगे. योर चाइल्ड इज ईटिंग अ वेरी गुड फूड आइटम, उसमें दूध के बारे में सोचना पड़ेगा. व्हेन इट कम्स टू ऑटिज्म, हम आगे के क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले. वॉटर के बारे में मैं कुछ बोलूंगा. सेफ्टी इज इम्पॉर्टेंट, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. बट बॉइलिंग एंड बॉइलिंग इज नॉट अ वेरी गुड आइडिया. बॉइलिंग के दो प्रॉब्लम रहते हैं, ऐसा बोला जाता है कि वाटर ऑल्सो कंटेन्स सम गुड थिंग्स विच मे गेट डैमेज. लेकिन बहुत ही खराब पानी है आपके नल का, कॉर्पोरेशन का, उसके ऊपर क्लोरेशन हो नहीं रहा है. तो बॉइलिंग कैन बी अ नाइला. सेफ्टी इज फर्स्ट, सेफ्टी कम्स फर्स्ट. देन फिल्टर में यू नीड टू बी केयरफुल अबाउट, या आर ओ ए बिग डिसीजन टू मेक अबाउट. बट दैट इज, उससे ऑटिज्म कम ज्यादा होने वाला नहीं है, तो दिमाग से निकालना. बिकॉज दैट इज वन ऑफ द, आजकल एक नई कंसेप्ट आ रही है. आई एम येट नॉट कन्विंस्ड अबाउट दिस अल्कलाइन वाटर बिजनेस. अल्कलाइन वाटर वो बॉटल में पैक करके बहुत ज्यादा मात्रा में बेचते हैं. मैं पर्सनली बोलता हूँ दिस मे कम आउट टू बी अ रियली, इसके ऊपर रिसर्च चल रहा है, नो बिग प्रूफ येट. अगर ऐसा रहता तो पूरी दुनिया अल्कलाइन वाटर पी लेती. सो लेट्स बी वेरी केयरफुल अबाउट दिस अल्कलाइन वाटर बिजनेस. बॉटल वाटर के बारे में मैं भी आई एम नॉट वेरी हैप्पी. अगेन सेफ्टी के लिए अगर नहीं, इफ इट इज नॉट, आपके पास नहीं मिल रहा है अच्छा पानी तो करना ही पड़ेगा. बट आई एम नॉट वेरी कन्विंस्ड. आपकी क्या बोलते हैं, एरिया के लेवल पे अ गुड फिल्टर पानी भी अच्छा है. अगर बोरिंग का पानी है तो आरओ का इस्तेमाल करें. बोरिंग का पानी नहीं है, कॉर्पोरेशन का टैप वाटर मिल रहा है, तो आरओ की जरूरत नहीं है. सिंपल फिल्टर इज इनफ इन दैट केस. तो मेक योर लाइफ सिंपल.
एक क्वेश्चन का बहुत आंसर बड़ा है कि लाइफ सिंपल वर्क ना, ये बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, यू रिमेम्बर ऑन दैट। एक लास्ट क्वेश्चन यहाँ पे, नहीं तो हमें और आगे बहुत कुछ बोलने हैं, वी मे नॉट बी एबल टू कवर, आई एम वेरी श्योर। दूध के बारे में हम पूरा बोलने वाले, तो कैमल मिल्क को जरा फ्रिज में रखो, आई विल गेट टू आंसर दैट। आज हम थोड़ा आगे जाके, कैमल मिल्क मैंने फ्रिज में रखा है, आंसर देने वाला हूँ, कैमल को बुला के उसको पूछ के आंसर देने वाला हूँ। आगे जाएंगे। One of the mama was saying, whatever I try to feed my child, the child just throws it. Whatever the food gives, whether it is a solid, whether it is a liquid, semi-solid, whatever type form of food. So how to manage is one of the mama's question. तो हमने पहले देखा picky eater, हमने आज दूसरा देखा problem eater, अभी तीसरे का नाम है resistant eater. अभी इसमें प्रॉब्लम में रेजिस्टेंस है, वी वांट्स टू फाइट, ये पूरा फूड एवर्जन रहता है, फूड के साथ उसकी दुश्मनी रहती है, दीज आर सीवियर फूड एवर्जन्स। ये बच्चे मैक्सिमम 15 के ऊपर फूड आइटम खा ही नहीं पाते, वेरी प्रॉब्लमेटिक कैन है। सो दिस रेजिस्टेंट ईटर्स आर, हम डॉक्टर्स के लिए भी बहुत चैलेंजिंग रहता है, दे आर नॉट वेरी इजी टू मैनेज, आई टेल यू वेरी क्लियरली। इनका इतना ही नहीं, उनके कुछ कुछ फूड ग्रुप बंद ही रहते हैं, ये बच्चे बोल कभी दोनों उन्होंने टच ही नहीं करते वेजिटेबल्स को, पूरा फूड ग्रुप बंद, कुछ बच्चे फ्रूट्स को हाथ ही नहीं लगाते। दिस इज वेरी केयरफुल एंड दिस कम्स विथ लॉट्स ऑफ मेडिकल इश्यूज, इनमें स्किन प्रॉब्लम रहते हैं, लीवर प्रॉब्लम रहते हैं, जीआई प्रॉब्लम, सो इट्स अ मेडिकली मैनेज रेजिस्टेंट ईटर, ये आपको आपके डॉक्टर की सलाह से मैनेज करने का चीज है। बट सब कुछ क्विक टिप्स, स्मॉल अमाउंट में रिपीटेड रिप्रेजेंटेशन ऑफ न्यू फूड आइटम एंड वो भी इंटरेस्टिंग तरीके से, दैट मे वर्क। स्टिम्यूलस फेडिंग इज अनदर एबीए टेक्निक, बिहेवियरल मैनेजमेंट टेक्निक है, जिसमें हम बहुत ही स्मॉल अमाउंट से शुरू करके बाइट साइज बढ़ाते जाते हैं, सो दैट वो धीरे धीरे देखे स्टार्ट एक्सेप्टिंग इट, पूरी बड़ी प्लेट में एक पीनट जैसा खाना देने का, दैट्स हाउ दे स्टार्ट एक्सेप्टिंग दैट। और हर छोटी खाने के साथ ये यू डिड अ गुड जॉब, that positive reinforcement is very important. First then वापस कर सकते कि आपने ये खाने के बाद आपको ये मिलेगा, that is okay. But ये करते वक्त उसको escape नहीं allow करने, because अगर अभी 10-12 food item पे रहेगा तो कैसे बड़ा हो जाएगा, तो we have to take him, तो उसने थोड़ा नखरे भी किया, accept those things, उसके ऊपर बहस मत करो, तो ये मत करो, legs मत हिलाओ, चिल्लाओ मत, सब बाजू में, इसके ऊपर चर्चा ही मत करो, अपना फूड देने का काम, वो भी स्मॉल अमाउंट में, डिफरेंट टेस्ट में, डिफरेंट फ्लेवर्स में, डिफरेंट कलर्स में देते रहना इज अ बेटर आइडिया। और ये करते वक्त विजुअल सपोर्ट्स कि वो कितना अच्छा दिखता है, उसके बारे में कुछ और चित्र में है, क्रिएटिविटी कुछ है, तो ये दिखाना ऐसे वक्त पे। बट नो मोबाइल्स, डू नॉट गिव सम डायरेक्टिव्स, सो दैट ये गल्प करना है, हमें गल्पिंग नहीं सिखाना है, खुद दिमाग से खाना सिखाना है, दैट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट। ओके सो नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन, द चाइल्ड इज 3 years ओल्ड, ही कांट च्यू द फूड एंड द फूड कांट बी च्यूड प्रॉपरली, सो ही हैज डिफिकल्टी आल्सो इन सिपिंग द वाटर फ्रॉम अ सिंपल वाटर बॉटल, सो हाउ टू ट्रेन हिम, आई थिंक दिस इज अ ओरोमोटर इश्यू। यस यस, नाउ वी हैव कवर्ड द फर्स्ट प्रॉब्लम, पिकी ईटर प्रॉब्लम, इंटरेस्टिंग इट, हमें अभी ये बिहेवियर्स के चल रहा था, so we have covered the behavior part, now we are covering the sensory part, sensory motor part. अभी chewing का problem है, ये sensory नहीं है, action है, motor, so it is called as a motor oro, that is mouth oro motor problems. So oro motor problem का management कैसा है, what is the problem, chewing नहीं आ रहा है, sucking करना नहीं आ रहा है, swallowing करने में दिक्कत आ रही है, so that is a very important part to remember. उसके साथ उनको drooling रहता है, they cannot keep the saliva in the mouth, which is an important task for us to teach. And ये stalk के साथ sucking नहीं आ रहा है, तो stalk का इस्तेमाल नहीं, ये सब motor issues ज्यादा है, so ये chewing, sucking, swallowing के problem, they are oro motor issues. तो पहले क्या करेंगे, ये बच्चों को शायद कप से पानी पीना डिफिकल्ट रहता है, यू मे ट्राई स्ट्रॉ और सीपर फॉर दी चिल्ड्रन, इट्स ओके। सेकंड थिंग इज, एक बहुत इंटरेस्टिंग, हनी और जैम, चिकट मुरम्मा मराठी में बोलते हैं, उसके कॉर्नर्स पे लगाओ एंड दैट में उसको ऑटोमेटिकली अपने उसके लिप्स की मूवमेंट शुरू हो जाएंगी, उसके लिप्स के अंदर लगाओ, वन ऑफ द थिंग इज जहां पे वो ऊपर नहीं कर पाते उनको ऊपर अंदर लिप के अंदर लगाओ, आपकी सेंसरी इंटीग्रेशन थेरेपिस्ट आपको बहुत अच्छी तरह से सिखाएगी। बट ये लिप हनी और जैम का स्मॉल अमाउंट में इस्तेमाल करना ये बच्चों के लिए इस्तेमाल हो सकता है, यूजिंग वाइब्रेटिंग टूथब्रश से उनको मसल डेवलपमेंट में
फायदा होता है एंड सो दैट इज वन ऑफ द थिंग. अगेन यूर सेंसरी थेरेपिस्ट विल और ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट विल गाइड यू. इन बच्चों को कुछ खेल खेलना, खाने का साथ नहीं, खेलना अलग से, उसमें उनको बबल ब्लोइंग करना, विसल बजाना, कैंडल ब्लोइंग करना, बलून्स उनको हेल्प से और थर्माकोल के बॉल रख के, नहीं तो कागज के टुकड़े रख के करके ब्लो करना, ये सब सेंसरी मोटर आइडियाज, ऑक्यूपेशन थेरेपिस्ट के आइडियाज ओरो मोटर मैनेजमेंट के लिए अच्छे रहेंगे. So now the next question, the child eats anything like inedible things, जैसे वॉल का पेंट रहता है, जैसे इरेजर्स छोटे छोटे रहते हैं, फिर द चाइल्ड डजंट नो whether this is edible or inedible and how the mama can reduce it. अभी ये जो inedibles का जो चल रहा है, तो inedibles का सबसे important part ध्यान में रखने की चीज है कि ये क्यों कर रहा है. एक तो सबसे बड़ा medical कारण रहता है, तो मेडिकल कारण क्या रहता है, आयरन डिफिशियंसी एंड वर्म्स अगर पेट में है तो ये खाने की इच्छा नॉर्मल लोगों में भी होती है, जिसको हम पायका PICA पायका बोलते हैं. तो पायका के लिए ट्रीटमेंट क्या है, जन की दवा पहले दे दो, फिर आयरन सप्लीमेंटेशन, बच्चे का कॉन्स्टिपेशन दिमाग में रख के अच्छा उसके ऊपर आयरन मेडिकल भी और डाइटरी फूड आइटम के साथ उसको दे सकते हो. सो दिस वन ऑफ द एरिया. दूसरा पार्ट रहता है, इट कैन बी नॉर्मल, आपको पता रहना चाहिए कि इट्स सच टाइप ऑफ कुछ भी चीज मुंह में डालना, आपने और हमने भी किया है. यूजुअली एज क्या रहता है, 5 to 12 months एंड बाय 2.5 to 3 years से चला भी जाता है. तो कुछ बच्चों में अगर बाकी उनका डाइट अच्छा है तो ये बीच बीच में थोड़े टाइम के लिए मुंह में डालना कैन बी जस्ट अ नॉर्मल डेवलपमेंटल माइलस्टोन और इसके लिए डायवर्जन इज द ओनली आंसर, उसके ऊपर टेंशन मत लो. बट The third reason is seeking. सब मुझे चाहिए खाने, सब चुप चबाने के लिए चाहिए. It's a oral sensory seeker. ये बच्चों को हमें सेंसरी मैनेजमेंट करनी है, तो उसके लिए क्या है, अगर आपको याद है लास्ट टाइम का लेक्चर, चुई क्रंची फूड आइटम्स इज वन ऑफ द आंसर जो उनके लिए फायदे का रहेगा. कैरेट फॉर एग्जाम्पल, कैरेट, एप्पल, ककम्बर और कभी कभी पॉपकॉर्न जैसी चीजें जहां पे ज्यादा ऑयल नहीं, ब्लैंड चीजें इस्तेमाल कर रहे हो एंड दैट कैन बी यूज. चू ट्यूब्स मिलते हैं बाजार में, दैट कैन बी यूज विद द हेल्प ऑफ योर सेंसरी और ऑक्यूपेशन थेरेपिस्ट. ड्रिंकिंग जूस विद टफ स्ट्रॉ, दैट कैन बी अनदर पार्ट टू वर्क अपॉन एंड दैट इज द ओरल सेंसरी सीकर. आज के इसमें हमें और बहुत सारे क्वेश्चन बचे हुए हैं, बट इसके साथ एक और क्वेश्चन रहने वाला है, शायद वो पूरा करेंगे और आज के कुछ क्वेश्चन के बारे में बोलेंगे. So the child can eat dry crunchy food like chips वगैरह, finger foods and चुरमुरे बिस्किट comfortably खाता है, but he doesn't eat sticky, slimy food like dal rice by his own hand, or sometimes he doesn't even chew the food like dal rice. So how to tackle such a thing? अब ये उल्टा हो गया. पहले वाला बच्चा क्या कर रहा था, he wanted everything, मुझे ये भी चाहिए, मुझे वो भी चाहिए, सब मुझे चूसना है. अब ये that they were seeker. Now this is ओरल सेंसरी अवॉइडर, इट डजंट वांट दैट. सो दिस ओरल सेंसरी अवॉइडर का टिपिकल क्या रहता है, उनको स्मेल अच्छा नहीं लगता, डिस्टर्ब हो जाते हैं, चुइंग उनको अच्छा लगता है, अवॉइड करते हैं, चुइंग मुंह में डालते ही नहीं, उनको सब ब्लैंड रहता है, टेस्ट थोड़ा स्पाइसी हो गया दिमाग खराब हो जाता है. सो दे अवॉइड ब्लैंड चुइंग फूड, राइट, ब्लैंड फूड ओनली. उनको कुछ फूड टेक्सचर स्लाइमी अच्छा नहीं लगता, चिपचिपा उनको अच्छा नहीं लगता, कभी कभी उसमें रफनेस वो भी कभी कभी अच्छा नहीं लगता. सो दिस इज द पार्ट विच इज वरी सम अबाउट इट. देन दे अवॉइड स्टिकी फूड, उनके लिए पसंद नहीं रहता एंड उनके लिए ऑब्वियसली उनको नया फूड भी अच्छा अवॉइड, नया कुछ चेंज नहीं चाहिए. सो दैट इज टिपिकल अवॉइडर पार्ट. तो अवॉइडर्स के लिए क्या करना है, यू हैव टू ट्राई डिफरेंट टेक्सचर्स. ऐसा कहां पे लिखा है कि हर टाइम स्टिकी फूड खाया तो ये अच्छा है. वी कैन ट्राई समथिंग क्रंची, समथिंग विच इज इंटरेस्टिंग टू च्यू. सो टेक्सचर्स के बारे में खेलो खेलो अंडरलाइन. लेट अ चाइल्ड प्ले विद द फूड, उसके साथ उसको उसके ड्रेस को लगा लो, चेहरे पे लगा लो, लेट द चाइल्ड मेक अ मेस आउट ऑफ इट. बट ये मेस करते करते उनका अवॉइडेंस कम हो जाएगा. और बहुत उल्टा तरीका है, उनको किचन में अपने साथ ले लो, लेट द चाइल्ड बी अ पार्ट ऑफ द कुकिंग प्रोसेस. शायद मैंने बनाया है, ये दिमाग में कहीं पे आता है एंड देन चाइल्ड ट्राइज दैट फूड ऑन हिज ओन एंड देन द थिंग्स वर्क वेरी गुड. हाँ, उसके लिए जो प्रेजेंटेशन है वो अलग तरह से किया, इंटरेस्टिंग पद्धति से किया, तो ये बहुत अच्छी तरह से ले सकता है. और उसके खेल खाने के पहले लेट द चाइल्ड मूव हिज बॉडी. आपको याद है अगर सेंसरी के लेक्चर में मैंने आपको बताया था, जो चाइल्ड अच्छा मूवमेंट करता है उनके दिमाग में कुछ एंडोर्फिन्स रिलीज होते हैं एंड मूवमेंट्स विल इंक्रीजेस अलर्टनेस एंड अवॉइडेंस कम हो जाता है. सो दैट इज वेरी इंटरेस्टिंग. एंड उसके साथ टेस्ट ब्लैंड है और उसके साथ फ्लेवर ऐड करो
शायद उसका अवेयरनेस कम हो जाए. यू हैव टू ट्राई ऑल दिस थिंग्स. यू नीड टू बी रियली क्रिएटिव सो दैट योर चाइल्ड विल स्टार्ट एंजॉयिंग द थिंग. आई थिंक आज हम प्रोबेबली यहीं पर रुकना पड़ेगा. आज हमने क्या क्या कवर किया मैं बताता हूँ, और क्या रहने वाला है ये भी बताता हूँ. पहले वी हैव कवर्ड अ पिकी ईटर, प्रॉब्लम ईटर, रेजिस्टेंट ईटर, ओरोमोटर इश्यूज लाइक च्यूइंग प्रॉब्लम्स, oral sensory seeker sab chahiye, so everything puts everything in the mouth like non edibles also, and the last thing is oromotor avoid sticky cheeze. Acche aap dekhoge aapke bacche mein ye sab har ek level pe aata jata rehta hai. Kisi bacche mein continuous hota hai, kisi mein chala jata hai. So these are the six ways a child presents in feeding part. But maine aaj surprisingly aapke sath फूड के बारे में बोला ही नहीं. यस सर आप, हम लोगों ने अभी आज GFCF डाइट, कॉन्स्टिपेशन किसी को टच ही नहीं किया है, वो अगले सेशन. सो वी नीड टू, बिकॉज़ इट्स रियली बिग टॉपिक, तो अगले टाइम हम GFCF डाइट में विटामिन्स कब देना है, मिनरल्स कब देना है, मेडिसिन्स का सच्ची में इसमें उपयोग होता है क्या, प्रोबायोटिक्स के बारे में बहुत कुछ है, कैमल मिल्क के बारे में बहुत कुछ बोला जाता है. सो देयर ऑल क्वेश्चंस व्हिच आर kept in the freeze for the day. मैंने कैमल के साथ बात करना शुरू किया है, तो अगले टाइम इसके बारे में हम जरूर बोलेंगे. आज अगर किसी को क्वेश्चन है तो प्लीज बी कनेक्टेड विद दिस पैसेज. पर एक सॉल्ट के बारे में बोलता हूँ, जो एक क्वेश्चन पूछा गया था कि माय चाइल्ड लाइक सॉल्ट, शायद ये सेंसरी सीकर है वो सॉल्टी टेस्ट का, बट सॉल्ट पेट में ज्यादा जाना अच्छा नहीं है, इरिटेबिलिटी बढ़ती है. ये सॉल्ट को यूज करो to introduce something new or a food which the child doesn't like. So that salty taste can be used to introduce a new food item. Something like fruits. Fruits yes. pe thoda sprinkle karo, but gradually then usse fed bhi karo. Fed bhi karo, usko nikal do. But salt jada achhi baat nahi hai. It has to be avoided. And in children with autism and also ADHD, attention deficit hyperactive bachcho mein bhi salt kam rehna achhi baat rehti hai. Yeah. एक क्वेश्चन यहाँ पे आया था कि माय 11 इयर्स चाइल्ड टेकिंग लॉट ऑफ फूड विद इंटरेस्ट बट स्पीकिंग टाइम रिलीजेस सम ड्रूलिंग रहता है, तो उनको दो तरीके से काम रहता है. तो एक टेक्निक उनको फर्स्ट देन का सिखाना पड़ता है कि ये पहला खा लो. यू कैन यूज सम विजुअल्स फॉर दैट, कंप्लीट योर ईटिंग. फॉर एग्जाम्पल यू कैन शो खा लो, तब तक मुंह बंद रखो और फिर बोलो खाना खा रखो उनको. उनको थोड़ा सा विजुअल्स के साथ सिखाना. यू कैन शो विजुअल कार्ड्स, फ्लैश कार्ड्स टू दिस किड्स टू रिड्यूस देम. तो खाना खाते वक्त पहले कम बोलो, खाना पूरा करो फिर बोलो. ये आप उनको धीरे धीरे सिखाना पड़ेगा. बट इफ इज एंजॉयिंग दिस फूड, तो हमें धीरे धीरे काम करना पड़ता है. बट ऑब्वियसली 11 इयर्स इज नॉट द टाइम टू छोड़ना उसको अपने आप पे. तो खाना और बोलना वी हैव टू सेपरेट इट आउट एंड देन इट विल वर्क अच्छा रहेगा. एंड आई थिंक वी आर कवर्ड लॉट्स ऑफ, कुछ और क्वेश्चन हो नहीं तो वी शुड बी एंडिंग टूडे सेशन. एंडिंग नहीं है ये, तो एक पॉज हो गया. इट्स अ पार्ट वन ऑन द डाइट. मैं सोच रहा हूँ अगले महीने के सेम 11th को, सेकेंड फ्राइडे ऑफ मार्च, उस वक्त हम पार्ट टू करेंगे, जहां पे मुझे आपके साथ बहुत कुछ इम्पोर्टेंट, जो मार्केट में जिसके बारे में ज्यादा इम्पोर्टेंस दिया जाता है उसके बारे में बोलना है. ओके और एक मैं यहाँ पे बोलूंगा, आपके कुछ क्वेश्चंस के आंसर मेरे वेबसाइट पे भी है, आई एम द बेस्ट फॉर्म पे भी है. यू कैन जस्ट गो ओवर देयर एंड लुक एट फॉर दोज आंसर्स. और जो अपने को बहुत सारे कंसर्न एक साथ खिचड़ी दिमाग में, डू कॉल अस एंड वी विल मीट ओवर पर्सनली to solve those issues. I think we'll cover this last question. If you don't mind, can sauce and jam be given to introduce new food? Yes, why not? But quantity should be really limited. And sauce mein wo jo typical hot and spicy rehte hai, wo avoid kare. Because wo baad mein hum jo discuss karne wale hai, tummy irritation, inflammation of gut. तो यू शुड बी केयरफुल. तो ऐसे वक्त पे घर पे सॉस बनाना मे बी गुड आइडिया. और जैम का शुगर के बारे में कंट्रोल रखना इज अ बेटर आइडिया टू वर्क अपॉन. यहाँ पे मैं कुछ अलग बोलता हूँ. यू कैन प्रिपेयर जैम्स, फॉर एग्जांपल जैम ऑफ ब्लैक रेजिन्स अच्छा बनता है. और वे कुछ करना है वो, इट विल बी नॉट विद प्रिजर्वेटिव्स. तो दो दिनों के लिए बनाने का, लेट द चाइल्ड यूज इट एज अ जैम, बाद में निकाल देने का. आप मैंगो का, जब मैंगो का सीजन आएगा, यू कैन कन्वर्ट दैट मैंगो पल्प इनटू, थोड़ा उसके साथ शुगर में मिक्स करिए, बट इट शुड नॉट बी विथ प्रिजर्वेटिव्स. तो जैम्स एंड सॉसेस, तो ये आपको
ध्यान में रखना पड़ेगा, सिर्फ इंट्रोडक्शन के लिए यूज करना है, अगेन फेडिंग, फेडिंग इज इम्पोर्टेंट. आई एम वेरी सॉरी विक्रांत, अपॉइंटमेंट पे यहाँ पे नहीं काम करूंगा. आई थिंक वी विल शेयर माई नंबर, बट लेट माई सपोर्ट टीम हेल्प यू टू गो फॉर द अपॉइंटमेंट. एंड उनको बोलो वी आर डिस्कस्ड इन द सेमिनार, सो दे विल हेल्प यू विद द, सो आई एम जस्ट शेयरिंग माई नंबर फॉर दैट. यू कैन यूज द नंबर फॉर द अपॉइंटमेंट और टूमोरो के अपॉइंटमेंट. सॉरी भैया कल नहीं होने वाला क्योंकि ऑलरेडी ज्यादा अपॉइंटमेंट लग चुके हैं. वेरी सॉरी फॉर दैट. Diptiman sir, over to you. Yeah, thank you so much, Dr. Sunil and Dr. Suniman, and the audience today. A lot of doctors I could oversee. Any question if you have, it's always nice to receive it early so that we can incorporate even in during the presentation as well. So info@ I'm the best mom, please post it there. We will definitely look forward to see you all, and please share because it's very important for many parents to understand. Related to diet, because that's what we are all like. If whatever we are eating, that makes our life more easier. So many things we are consuming, but some we can leave, some we can add on. So let's keep learning from Dr. Sunil and Dr. Ashwini Gurdu. Thank you so much, sir. Have a wonderful night. And thank you. Thank you all. Thank you, sir. Yeah.